प्रीमियम बैक लुक फर्स्ट लुक डिजाइन प्रीमियम क्वालिटी। आज की इस वीडियो में आपको अनबॉक्सिंग एंड फर्स्ट इंप्रेशन बताने वाला हूँ Realme C55 स्मार्टफोन का एंड आपको स्पेसिफिकेशन बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों इनकी अनबॉक्सिंग शुरू की जाए। फर्स्ट इंप्रेशन यहाँ पे हमें Realme C55 का बॉक्स मिल जाता है एंड बैक में दोस्तों यहाँ पे डिटेल्स दी गई है। तो चलिए दोस्तों जल्दी से हम बॉक्स को कर लेते हैं ओपन चाकू से। तो जैसे बॉक्स को ओपन कर लेते हैं तो देन हम अपने स्मार्टफोन को यानी कि बॉक्स को अपने ओपन कर देते हैं तो इन बॉक्स को ओपन हो जाता है। और नेक्स्ट में दोस्तों इसके हमें लीड मिल जाता है येलो कलर का, जो कि दोस्तों यहाँ पे बैक में हमें इसको ओपन करने के बाद सिम इंजेक्ट टूल मिल जाता है एंड नेक्स्ट में दोस्तों फोन का कवर मिल जाता है एंड रियलमी के कुछ पेपर्स मिल जाते हैं जो कि आजकल कोई रीड नहीं करता है। तो नेक्स्ट में दोस्तों इसको साइड में रख ले। तो नेक्स्ट में दोस्तों यहाँ पे एक प्लास्टिक का केस मिल जाता है जो कि एक रियलमी की तरफ से काफ़ी धमाकेदार रहने वाला है, यहाँ पे सॉफ्ट कलर। एंड नेक्स्ट में दोस्तों इसको साइड में रख ले और यहाँ पे हमारा डिजाइन आ जाता है एंड इस स्मार्टफोन को साइड में रखने के बाद नेक्स्ट में दोस्तों में यूएसबी के टाइप सी डाटा केबल, नेक्स्ट में दोस्तों एक 30 वाट का वॉक चार्जिंग एडाप्टर मिल जाता है 33 वाट का। तो चलिए दोस्तों अपने स्मार्टफोन की तरफ चलते हैं। तो स्मार्टफोन की लुक्स एंड डिजाइन की बात कर लेते हैं। इस फोन के अंदर में 64 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा मिला है और डिजाइन जो कि परफेक्ट है दोस्तों, यहाँ पे फाइनली आप देख सकते हो। एंड इसमें आपको प्रीमियम डिजाइन मिल जाता है और यहाँ पे आपको 256GB वाला स्टोरेज मिल जाता है हायर वेरिएंट में एंड हेलियो G88 का प्रोसेसर मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हमें स्मार्टफोन को रेपर से निकाला और यहाँ पे देख सकते हो कितना प्यारा सा डिजाइन मिल जाता है। इस फोन के अंदर में 5000 की बैटरी मिल जाती है एंड बेस्ट आपको LED फ्लैश भी मिल जाती है जो कि डुअल रहने वाली है एंड साथ में एंड इस स्मार्टफोन को जल्दी से स्विच ऑन कर लेते हैं। इस फोन के अंदर में 6GB के साथ 128GB वाला वेरिएंट मिलने वाला है एंड यहाँ पे आपको डायनेमिक यहाँ पे ऊपर जो स्लैंड आपको डायनेमिक डिस्प्ले मिल जाती है जो कि काफ़ी बेस्ट रहने वाला है। एंड पबजी की बात कर दे, इस फ़ोन के अंदर में पबजी का यहाँ पे गेमिंग का एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहने वाला है क्योंकि इस फ़ोन के अंदर बिग बैटरी एंड इस मोड में आपको मीडियाटेक हेलियो G88 का प्रोसेसर इस फ़ोन के अंदर में प्रोवाइड करता है एंड 33 वाट का सुपर वॉक चार्जिंग एडाप्टर मिल जाता है यूएसबी टाइप सी केबल के साथ में एंड आप इसको मैनेज कर पाएंगे अपने पबजी गेमिंग के लिए। स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस रहने वाला है एंड बिल्ड क्वालिटी इसमें काफ़ी मिल जाता है एंड यहाँ पे दोस्तों आपको अच्छा यहाँ पे फास्ट स्मूथ एंड बहुत अच्छा गेमिंग यहाँ पे अपने कर पाएंगे दोस्तों Realme C55 स्मार्टफोन से एंड काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस आपको डिजाइन लुक्स आपको मिल जाता है एंड डिस्प्ले तो कमाल की है दोस्तों मिले। फ्रंट में दोस्तों 16 मेगापिक्सल का एक कैमरा मिल जाता है एंड 90 हर्ट्ज का आपको फुल HD मिल जाता है डिस्प्ले। एंड यहाँ पे लुक्स की बात कर लेते हैं। लुक्स मेरे को यहाँ पे इसकी कमाल का लगा है, आपको कैसे लगा कमेंट में बताना दोस्तों। और यहाँ पे मेरा गिब्बे भी रहता है चैनल में, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों, गिब्बे भी चलते रहते हैं इस चैनल पे। एंड काफ़ी दोस्तों ये स्मार्टफोन दोस्तों 21 मार्च को इंडिया में लॉन्च होने वाला है Realme की तरफ से C55 स्मार्टफोन। एंड और भी आपको डिटेल्स वीडियो चाहिए आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, मैं आपको डिटेल्स वीडियो बनाकर दे दूँगा। एंड आप भी यहाँ पे डायनेमिक इसलैंड का आप भी डायनेमिक काफ़ी बेस्ट आपको प्राइसेस आपको